दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं प्रो लाइट का वायर्ड कीबोर्ड और इसके कुछ अच्छे चीज़ भी आपको बताएंगे और पूरी प्राइस के साथ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सो वेल दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त ही मैं जो आप देख टेक्नो में। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आज बता दूं, आज बहुत स्पेशल दिन है क्योंकि आज का दिन है 15 अगस्त। तो आज है हमारा इंडिपेंडेंस डे, जो कि बहुत प्राउड फील करते हैं हम सब उस दिन में। सो दोस्तों इसी के बाद में आप इस वीडियो को लाइक कर दो। दोस्तों जब बढ़ते हैं हम अपने बॉक्स की तरफ, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा गया है प्रो लाइट और लिखा है द वैल्यू फॉर मनी प्रोपोजिशन, और यहाँ लिखा गया है वायर्ड कीबोर्ड और इसके 4 हाईलाइटेड फीचर जो कि है फ्लोटिंग की, सेकेंड की साइलेंट कीपैड और तीसरा यूएसबी पोर्ट और चौथा रुपी फॉन्ट। इसको बट आपको कहीं से डाउनलोड करना पड़ेगा। मैं आपको अगर बॉक्स को देखोगे तो आपको पता चल जाएगा। और नीचे लिखा गया है फ्लोटर। और यहाँ की बात करते हैं, आप पे लिखा गया है प्रो लाइट वायर्ड कीबोर्ड फ्लोटर। और साइड की बात की जाए तो यहाँ पे भी वही लिखा गया है प्रो लाइट वायर्ड कीबोर्ड फ्लोटर। और इस साइड की बात की जाए प्रो लाइट वायर्ड कीबोर्ड फ्लोटर, सब में वही लिखा गया है। और यहाँ पे प्रो लाइट वायर्ड कीबोर्ड फ्लोटर। अब देखते हैं यहाँ पे भी कुछ इसके स्पेक्स दिए गए हैं गाइस, जैसे कि आप देख सकते हो। अगर पढ़ना तो आप वीडियो को पॉज करके ही पढ़ सकते हो। और ये कुछ उसके स्पेक्स है और ये सब है। तो फटाफट से बॉक्स को खोलते हैं हम इसके। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो, हमने बॉक्स को अब ओपन कर रहे हैं। ये रहा हमारा मेन कीबोर्ड और इसको निकालते हैं अपने इसके रैप से और इसको मैं साइड कर देता हूँ। और ये रहा अपना गैस, ये ऐसा कीबोर्ड है और देख सकते हो ये इसका रुपी फॉन्ट है गैस, जैसे कि आप देख सकते हो। हाँ ये रहा जिसको मैं प्रेस कर रहा हूँ। और ये इसकी वायर है, मैंने इसको। और पीछे देखे तो इसमें क्या बोलता है द डिवाइस कंपोज पार्ट, कुछ ऐसे। और दोस्तों इसकी सबसे अच्छी चीज़ मेरे को जो लगी है मेड इन इंडिया, जैसे कि आपको मैं सोच दिखा रहा हूँ, फ्लैश प्रॉब्लम कर रहा है। ये रहा मेड इन इंडिया, जो कि बहुत अच्छी बात लगी मेरे को, क्योंकि पहले हम लेफ्ट स्केयर ये सब के माउस कीबोर्ड यूज़ करते थे, बट अभी जो इंडियन आ रहे हैं बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों ऐसा है कुछ कीबोर्ड। और मेरे को इसमें एक और चीज़ जो अच्छी लगी वो है गैस का डिज़ाइन, जो अलग दूसरे कीबोर्ड रहते हैं। मैं इसके पहले जो कीबोर्ड यूज़ कर रहा था वो ख़राब हो गया, उसके कुछ ऐसे कर्व डिज़ाइन थे। तो बट इसका देखें तो आप इसका थोड़ा सा जो कटआउट मिलता है इसमें, वो बहुत अच्छा दिखता है दिखने में और बहुत अच्छा भी लगता है। और इसका एक और चीज़ है, और आप देख सकते हो नीचे से कुछ ऐसा बहुत गैप है और बहुत अच्छा भी लगता है। गैस एक चीज़ बताता हूँ, मैं जब दुकान गया था तो मुझे दुकान वाले ने बोला इसमें कोई टेंशन नहीं है, अगर नीचे कचरा घुस जाता सीधा फूक के मार के निकाल लेना। मुझे थोड़ा सा हंसी आया, बट मुझे जानबूझ के हंसना पड़ा। मेरा दोस्त भी हंस रहे हैं, क्या कैसे दुकान वाला था। और दोस्तों अगर अपने को कभी कभार ऐसे ऑफिशियल वर्क करना रहता है तो कभी कभार अपने को ऐसे छोटा पड़ जाता है ना अपने को कीबोर्ड, तो इसको तो ऊंचा करने के लिए भी यहाँ पे एक स्टैंड आप बोल सकते हो छोटा सा, जिसका से आप इसको ऊपर करोगे स्टैंड ओपन। और इसको भी मैं ओपन कर लेता हूँ, तो देख सकते हो तो ऐसे मस्त। हाँ ये है ऐसा। फिर तो कैसा लगा गाइस कीबोर्ड आपको, अगर ये कीबोर्ड कैसा लगा और ये वीडियो भी कैसी लगी है बताइए मुझे नीचे कमेंट्स में। और लाइक करिए इस वीडियो को, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।